अभी हम आपको जो है इस बाइक के हवाले से अनबॉक्सिंग और असेंबल करने का तरीका बताएंगे कि यामाहा R1 को आपको असेंबल कैसे करनी है, जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो इंशाल्लाह उसको आपको डिटेल्स आपको प्रोवाइड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि ये असेंबल कैसे होती है। ये देखें, ये सबसे पहले तो ये भाई ने क्लिप लगाया है ये इसमें, ठीक है। ये एक्सीलेटर वाला पैडल आ गया, ब्रेक वाला सॉरी। उसके बाद ये उसके बाद ये आ गए इसके सपोर्टिंग व्हील्स। ये देखें, ये जैसे कि ये भाई कर रहा है, हमारा छोटा भाई। ये सपोर्टिंग व्हील भी लग गए इसके। अब ये लगाने जा रहा है अगला व्हील। ये देखें, ये इसमें एक वायर होता है, ये इसके साथ अटैच होगा। ये देखें, उसके बाद ये होल में भाई ने व्हील डाल दिया। उसके बाद हो गई अब सीधी। होगी, ठीक है। रेड एंड ब्लैक जो है, रेड एंड ब्लैक से ज्वाइंट होगी। ये हो गई ज्वाइंट। अब इसके बाद ये देखें, ये क्लिप्स होते हैं, ये क्लिप्स हो गए लॉक, ठीक है। उसके बाद देखें, ये शेप आ गई। इसके बाद ये आ गए साइड इंडिकेटर, ये एक और ये दो, ठीक है। उसके बाद देखें, ये साइड मिरर्स पे अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको असेंबल कर लिया है। तो काइंडली इसको आप चेक कर सकते हो। इंशाल्लाह आपके लिए आसानी होगी कि इसको अपने बच्चे के लिए इसको असेंबल कैसे करना है और बच्चा भी इसको खुद कैसे असेंबल कर सकता है। ठीक है, थैंक यू सो मच। इंशाल्लाह, थैंक यू।